दुनिया को बताओ कि मिलाद जरूरी। ये जश्न कोई आम नहीं है, ये तो जश्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये खुशी कोई दुनियावी नहीं बल्कि रहमते तो जहाँ की आमद की खुशी है। जश्न कोई आम नहीं, जश्न नबी है। जज्बे से मनाओ कि मिलाद जरूरी। दुनिया को बता दो कि मिलाद ज़रूरी है, क्योंकि ये ज़िक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यही ईमान की रोशनी और दिलों की ज़िंदगी है। शहर सज गया, आए नबी प्यारे नबी, मेरा भी घर सज गया। जब आसमानों पर मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया गया तो ज़मीन वालों पर भी लाजिम है कि खुशियाँ मनाएं, जश्न मनाएं। मिलाद करेंगे, मिलाद करेंगे, मिलाद